तो दोस्तों इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि अगर आपका डेल लैपटॉप का चार्जर चार्ज नहीं कर रहा और बीप बीप का साउंड निकालता है, जैसे कि बीप बीप या टीप टीप ऐसे करके आवाज़ निकालता है और चार्ज नहीं करता आगे लैपटॉप को, तो मैं बताऊंगा कि इसका क्या मसला है। तो ये आप देख सकते हैं इसकी मैंने हालत क्या कर दी है। तो बेसिकली अगर आपका चार्जर ना ऐसे बीप बीप कर रहा है ना साउंड, तो उसमें मोस्टली 95% 98 टू 99% यही वजह हो सकती है कि आपकी जो चार्जर है ना उसमें किसी ना किसी जगह शॉर्ट सर्किट है। मतलब कि ना कोई तारें जो हैं वो आपस में मिली हुई हैं, ठीक है। जैसे कि होता है ना, दो तारें होती हैं वो आपस में नहीं मिलनी चाहिए। जैसे ये देखिए जहाँ पर ये मैंने करा हुआ ना, आगे से टेप लगाई हुई ना, ये आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर बिल्कुल ना आगे जोड़ जो होता है ना वहाँ से ऐसे था, तो मैंने उसको खोला, उसको टेप वगैरह लगाई अलहदा करके उनको, और ऐसे टेप लगाई ताकि दोबारा अगर साथ जुड़ भी जाएँ तो ऊपर टेप लगी हुई हो और कुछ फ़र्क ना पड़े जुड़ने के बाद भी, ठीक है। मतलब कि दोनों को स्प्लिट करके अलहदा करके आपने ऊपर टेप लगा देनी है। और आपने सबसे पहले तो नोटिस करना है कि कहाँ से मतलब कि शॉर्ट सर्किट है, किस जगह से आपका चार्जर का ना कोई तारें मिली हुई हैं। तो ज़्यादा चांसेस यही हैं कि आपके ना चार्जर में किसी न किसी जगह कोई शॉर्ट सर्किट है। तो आपने सबसे पहले तो वो हिस्सा ढूँढना है जहाँ पर तारें जो है ना वो आपस में मिली हुई होंगी, तो और उसको अलहदा करके उसका कोई निकालना है सॉल्यूशन, या आप नई तार जहाँ से होगी वहाँ डाल सकते हैं, या उसको कट करके वहाँ से जोड़ लगा सकते हैं। ये सारा आपके हाथ में होगा। तो हाँ, चांसेस आर हाई कि यही मसला होगा, शॉर्ट सर्किट। बाकी और बाकी आपने बता देना है कि इससे आपका मसला हल हुआ है कि नहीं, या आपके ज़हन में इसका कोई और हल होगा तो आपने कमेंट कर देना। बाकी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं एक नेक्स्ट के साथ, तब तक के लिए मेरे दुआ में याद। अल्लाह हाफ़िज़।